फीडबैक देखा बहुत अच्छा है और हमने खुद से यहाँ ट्राई किया कि अपनी डॉटर का सेलिब्रेट करते हैं। बहुत बहुत अमेजिंग हमारा एक्सपीरियंस रहा। पानीपत से हमें कुछ ना कुछ और बेहतर लगा। कैसा लगा आपको यहाँ? दोबारा आना है? विक्टोरिया तू कंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों